आज एक नाइमन पिक के मरीजों की तंजीम एक घर से फोन कॉल मौसू कर रही है पिक फैमिली एसोसिएशन हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं हम अपने पाँच साल बेटे के नीमन पिक मर्ज के टेस्ट के नतज का इंतजार कर रहे हैं लेकिन मैं जानना चाहती हूँ ये है क्या नैमन पिक या एन पी अमराज लाइसोसोमल स्टोरेज अमराज नामी सत्तर ऐसी मौरूसी अमराज का जैली ग्रुप है तीन नई मनपिक अमराज मौजूद हैं, जिन्हें एन पी एन पी पी और एन पी सी कहा जाता है इन अमराज में हमारे खलिए में मौजूद लाइसोसोम में गड़बड़ पैदा हो जाती है लाइसोसोम क्या है लाइसोसोम से मुराद खसूसी खाने हैं जो हमारे जिस्म के खलियों के अंदर मौजूद होते हैं ये खलियों के फुजले और रिसाइकलिंग का मरकज है इनमें एनजाइम शामिल होते हैं जो बड़े मालिक्यूल्स को हजम करते हैं अगर लाइसोसोम सही से काम ना करे तो क्या होता है लाइसोसोम में फुजला जमा होना शुरू हो जाता है जो अलामत सामने आने का बायस बनता है एन पी ए और बीगोमाइल नामी एंजाइम के तेजाब में खामी की वजह से सामने आते हैं ये एंजाइम का तेजाब स्पिंगो माइलिन नामी चर्बी के मालिक्यूल को तोड़ता है इसलिए इन दोनों अमराज में स्फिंगो माइलिन जमा होता है एन पी सी एन पी सी वन और एन पी सी टू नामी दो प्रोटीन में खराबियों की वजह से पैदा होता है NPC2 पी कोलेस्ट्रोल को बांधकर उसे NPC1 को मुंतकिल करता है जिसकी वजह से चर्बी के मॉलिक्यूल के लिए लाइसोसोम से निकलना मुमकिन होता है किसी भी एक प्रोटीन में खामी पैदा होने की सूरत में चर्बी के मॉलिक्यूल जमा होने लगते हैं। इन तीनों अमराज के दरमियान किस तरह फर्क किया जा सकता है एन पी ए और बी के शिकार अफराध के जिगर और तिली बड़े हो जाते हैं एन पी ए और सी अमराज में आसाबी खराबी भी पैदा होती है एन पी सी के शिकार अफराध को निगलने हम आहंगी और बात करने में दुश्वारी होती है और उन्हें बाज दफा दौरे भी पड़ते हैं तशखीस अलामात की बुनियाद पर की जाती है और उसकी तस्दीक जीनियाती टेस्ट के जरिए की जा सकती है तो ये अमराज मोरू है क्या आप मुझे इसके बारे में और कुछ बता सकते हैं देखे हमारे पास हर जीन की दो नकुल होती हैं। यानी दोनों वाले से एक ऑटोसोमल रिसेसिव होते हैं। बच्चे सिर्फ मुतासर होते हैं अगर वो दोनों वाल से उत्परिवर्ती कॉपी विरासत में हासिल करते हैं। हर हमल के लिए चार में से एक के इमकान के साथ हमारी जीन्स में जिसम में प्रोटीन बनाने की हिदायत मौजूद होती है एक बिगड़ी जीन की वजह से ऐसी प्रोटीन बनती है जो ठीक से काम नहीं करती अलामत आमतौर पर किस उम्र में सामने आती हैं? एन पी ए की अलामत शीरखारी की उम्र में और एन पी बी की अलामत आमतौर आरोप टीन एज ऐसी पहले के चंद सालों में सामने आती हैं। एन आमतौर पर बचपन में सामने आता है लेकिन ये बाद में भी पैदा हो सकता है कौन कौन से इलाज दस्तियाब हैं? इन तमाम अमराज की अलामत का इलाज किया जाता है दौरों का इलाज दवा के साथ किया जा सकता है चंद मरीजों में फिजियोथेरेपी और गजाई मुआवनत मुफीद साबित हो सकती है मिग्लूस्टैट नामी दवा को मंजूरी मिल चुकी है और ये नेमन पिक टाइप सी के शिकार अफराद में बीमारी फैलने की रफ्तार को कम करती है एक इंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी ने क्लिनिकल ट्रायल्स मुकम्मल लिए हैं और हाल ही में एनपीबी के लिए मंजूर किया गया है मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि आपने कॉल किया हमारी तंजीम आपको मुंदरजा जैल तक रसाई में मुआवनत फराहम कर सकती है दुरुस्त मालूम और माहिर क्लिनिकल मुशावरत ताज़ा तरीन रिसर्च और क्लिनिकल ट्रायल के अपडेट्स हम फराहम करते हैं जहनी सेहत और खैर आफियत के सिलसिले में मुआवनत दूसरे मरीजों ऐसी रहा करने के मौाक़ रिसर्च के मुताला में शिरकत करने के मौाक़ तशीस होने के बाद में रब्ता करूँगी आप बात करने के बाद मुझे अच्छा महसूस हुआ शुक्रिया एक मुख्तसर सर्वे में हिस्सा लेने और अपनी राय देने के लिए बर क्रम लिंक आरोप क्लिक करे और इमदादी तंजीमों तक रसाई हासिल करने के लिए ये वीडियो वेलकम ट्रस्ट की फंडिंग के बदौलत मुमकिन हुई एक साथ हम मस्बत फर्क ला सकते हैं